बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग। उम्मीद करता हूँ बिल्कुल ठीक ठाक होंगे। मैं हूँ आपका दोस्त और होस्ट नोमान अली और आप देख रहे हैं डॉक्टर नोमान अली हमज़ा यूट्यूब चैनल। दोस्तों, कल मुझे एक दोस्त ने शायद कमेंट किया था, नहीं मेरे ख्याल से व्हाट्सएप पर SMS किया था। भाई का कहना था कि उसकी जो बकरियां हैं वो ठीक से चारा नहीं खा रही, मतलब उनके खाने पीने में प्रॉब्लम आ रही है। डिवर्मिंग उन्होंने उनकी करवाई हुई थी, तो उन्होंने कहा था साथ में कि मुझे कोई ऐसा मतलब प्रोडक्ट बता दें जिसका वीकली या बाई वीकली हम इस्तेमाल करवाएं, तो और उससे मतलब जानवर का जो चारा करने की स्पीड जो है वो बढ़ जाए, जानवर ठीक से खाए पिए, उसके मैदे के अंदर अगर कोई इशू आ रहा है तो वो क्लियर हो जाए। तो दोस्तों, वैसे तो ऑलरेडी मेरी 2-3 वीडियोस बनी हुई हैं। एक दो स्टमक पाउडर पर बनी हुई है, यानी कि जो जानवरों के लिए हाजमे का मसाला होता है उस पर वीडियोस बनी हुई हैं। आप वो भी इस्तेमाल करवा सकते हैं। इसके अलावा आपको मतलब अगर पता है कि जानवर बीमार नहीं है तो फिर आप ऐसा कुछ कर सकते हैं। अगर आपको यही नहीं इल्म है कि जानवर बीमार है या नहीं, या आप चेक नहीं कर सकते जानवर बीमार है या नहीं, तब आप मेरे ख्याल से कुछ भी ना करें तो ज़्यादा बेहतर रहेगा। आप किसी डॉक्टर को दिखा लें, वो ज़्यादा बेहतर रहेगा। तो हमें दोस्तों पता किस तरह से चलता है कि जानवर बीमार है या उसके मैदे के अंदर किसी किस्म का मसला है। दोस्तों, सबसे पहले तो हमें पता होना चाहिए कि क्या हमने जानवर की डिवर्मिंग कर ली है। अगर डिवर्मिंग नहीं की तो डिवर्मिंग का इशू हो सकता है। हमें पहले नंबर पर डिवर्मिंग जो है वो हमारे पास ऑप्शन आता है कि हम जानवर की डिवर्मिंग करें। दूसरे नंबर पर दोस्तों, जानवर को मतलब उसकी खुराक से हम मतलब कह लें कि उसका मुशाहदा करते हैं कि उसकी खुराक जो है उसमें कोई तब्दीली तो नहीं आई। बाज़-औक़ात होता है कि मतलब आज कुछ और खुराक है और कल जो गुज़श्ता दिन था उस दिन कोई और खुराक थी जिसकी वजह से जानवर का दिल नहीं कर रहा वो वाली खुराक खाने को। ये मसला भी हो जाए तो जानवर खाना कम कर देता है। इसके अलावा दोस्तों, अगर जानवर जो नॉर्मल होता है वो जुगाली हर वक्त कर रहा होता है, हर वक्त तो नहीं मतलब कम से कम वेले टाइम वो जुगाली कर रहा होता है। जिस वक्त वो खा नहीं रहा होता उस वक्त भेड़ है, बकरी है, गाय है या भैंस है, वो जुगाली कर रही होती है, मतलब जो उसके मैदे के अंदर मौजूद है उसको वो हजम कर रहा होता है। तो अगर हमारा जानवर ऐसा भी नहीं कर रहा और कह लें कि उसकी खुराक में भी चेंजेस नहीं है और डिवर्मिंग भी हमने करवाई हुई है, तो फिर भाई चेक करें उसके मुंह में हाथ डाल के, उसके मुंह के अंदर किसी किस्म की कोई प्रॉब्लम हो उसको देखें, उसके मुंह के अंदर कोई छाले वगैरह तो नहीं बने हुए। ऐसा भी बाज़-औक़ात हो जाता है कि जानवर का मुंह जो है वो अंदर से कह लें कि पक चुका होता है, हमें इल्म नहीं होता, इसकी वजह से भी जानवर खाना नहीं खाता, चारा नहीं खाता। इस चीज़ का भी ख्याल रखें तो ज़्यादा बेहतर है। उसके अलावा आप जब जानवर की ज़ुबान पर हाथ लगाएंगे तो आपको उसके टेम्परेचर का पता चल जाएगा कि उसका टेम्परेचर नॉर्मल है। अगर आप आम रूटीन में उसकी ज़ुबान को चेक करते हैं तो आपको पता चलेगा। लेकिन ये है कि जब जानवर को बुखार होता है तो उस वक्त ज़ुबान बहुत ज़्यादा गर्म हो चुकी होती है, तो हमें इजीली पता चल जाएगा, इंशाल्लाह आपको पता चल जाएगा कि जानवर को बुखार है। तो अगर दोस्तों ये वाला मसला भी नहीं आता तो बात करते हैं कि अगर ये मसला भी नहीं है तो लोग हल क्या करते हैं और इसका हल हमें करना क्या चाहिए। तो दोस्तों, मेरे ख्याल से बगैर वक्त ज़ाया किए चलते हैं वीडियो की तरफ, मेन जो जवाब है या जो इलाज है उसकी तरफ। लेकिन वो बताने से पहले मेरी तमाम दोस्तों से गुजारिश है कि अगर अभी तक आप लोगों ने मेरे चैनल डॉक्टर नोमान अली हमज़ा को सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और साथ में बने घंटी के निशान को ज़रूर दबा दीजिएगा। तो आइए दोस्तों, बगैर वक्त ज़ाया किए चलते हैं और जवाब जानने की कोशिश करते हैं। दोस्तों, मतलब मैंने खुद से कह लें कि एक तज्ज़िया ही किया है। मैं जब भी मतलब किसी बंदे से पता करता हूँ, जो गांव के लोग होते हैं, कि अगर आपका जानवर ऐसी कोई सूरत हाल में हो जैसे मैंने आपके साथ आपको बता दी है कि वो आम रूटीन में ठीक है लेकिन उसका कह लें कि मैदा ठीक से काम नहीं कर रहा, जानवर ठीक से खा पी नहीं रहा, तो उस वक्त वो लोग क्या करते हैं। हालांकि जो पेंडू लोग होते हैं उनको कोई ना कोई मसाला इस्तेमाल करवाना चाहिए, वो मेडिसिन की तरफ उन्हें कम जाना चाहिए। लेकिन जिस भी बंदे से पूछा उसने यही बताया कि मैंने 40 लाख वाला टीका लगाया या 5 ग्राम वाला टीका लगाया, जानवर ठीक हो गया। तो दोस्तों, जानवर को हल्का फुल्का बुखार जो है, अगर जानवर कुछ खा पी नहीं रहा तो उसका बुखार कह लें मसला उसका बन जाता है। तो वहाँ पर अगर आप 5 ग्राम या 40 लाख वाला टीका लगाते हैं तो उससे बेहतरी हो जाती है। लेकिन अगर आप ये कहें कि उससे जानवर ठीक से खाना पीना शुरू कर दे तो वो एक अलग टॉपिक है, वो अलग बात है कि आपने साथ में कोई और चीज़ ना दी हो, ये एक अलग चीज़ है। लेकिन दोस्तों, यहाँ पर ज़रूरत किस चीज़ की होती है, सिंपल सी बात है, जानवर के मैदे का मसला है, वहाँ पर इंजेक्शंस की ज़रूरत ही नहीं है। जानवर की हमने डिवर्मिंग की हुई है, खुराक में कोई तब्दीली नहीं है, जानवर ने कोई जहरीली चीज़ नहीं खाई है, तो सिंपल भाई उसको कोई ना कोई जो मसाला है घरेलू वो बना कर दें, या फिर LV जेस्ट हाई जेस्ट नाम का कोई पाउडर आ जाता है, जो डाइजेस्टिव पाउडर होते हैं, आप उनमें से कोई पाउडर जानवर को इस्तेमाल करवा सकते हैं। इससे इंशाल्लाह आपका जानवर बिल्कुल फिट हो जाएगा और ठीक से खाना पीना शुरू कर देगा।
वैसे तो मेरी 2-3 वीडियोस बनी हुई हैं स्टमक पाउडर पर जो अलग अलग हैं, मैं उनके लिंक्स आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। लेकिन एक जो वक्ती तौर पर जानवरों को इस्तेमाल करवाया जाता है, उसका मैं आपको एक कह लें कि फार्मूला बता देता हूँ। उसमें दोस्तों इस्तेमाल किया जाता है गुड़, प्याज, अदरक, कोशिश करके सब्ज़ मिर्च और काला नमक। काला नमक ना हो तो सफ़ेद नमक मिला लेते हैं, और सफ़ेद नमक वैसे भी मिलाते हैं अगर काला मिल भी जाए। काला थोड़ी मिकदार में यूज़ किया जाता है और सफ़ेद ज़्यादा मिकदार में यूज़ किया जाता है, और साथ में थोड़ा सा मीठा सोडा इस्तेमाल कर लेते हैं। ये दोस्तों वो सारी चीज़ें हैं जो अगर जानवर के जिस्म जो मेदा है उसके अंदर किसी भी किस्म का मसला आ रहा हो तो उसको कवर कर लेती हैं। तो दोस्तों आप ये भी इस्तेमाल करवाएंगे तो इंशाल्लाह आपका जानवर ठीक हो जाएगा, और हफ्ते में या 2 हफ्ते के बाद या फिर हफ्ते में 2 दफ़ा भी आप इस्तेमाल करवा सकते हैं। इससे इंशाल्लाह दोस्तों ये होगा कि आपके जानवर में ये प्रॉब्लम जो है जानवर का हाजमा ख़राब होने की या फिर उसका चारा कम खाने की, ये इंशाल्लाह जानवर के अंदर से ये प्रॉब्लम ख़त्म हो जाएगी। आपका जानवर बिल्कुल ठीक रहेगा खाने पीने के मामले में। अगर आपने खुराक वगैरह जो है वो चेंज नहीं की होगी, अगर करनी है तो रूटीन से करें। तो दोस्तों उम्मीद है कि वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर दीजिएगा, दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिएगा, कमेंट सेक्शन में अपनी राय का इजहार ज़रूर कीजिएगा, खा वीडियो अच्छी लगे या बुरी लगे। अपना ख्याल रखिए, घर वालों का ख्याल रखिए, और मुझे दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।